ये अपनी सी चालें चलने, अल्लाह भी अपनी चालें चलेगा, और अल्लाह से बेहतर चाल किसकी होगी। किताबुल मलाहिम में पढ़िए कैसी कैसी जंगें होने वाली हैं। अल मलहमतुल उज़्मा, ना तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग होने वाली है। हम पर हमारे करतूतों की वजह से जो अज़ाब इलाही के कोड़े पड़ने वाले हैं, पूरा आलम अरब यहूदियों के सामने सरनगू हो चुका है, न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की जेब में जा चुका है। और अभी क्या होगा जब मस्जिद अक्सा शहीद की जाएगी, जब थर्ड टेंपल की तामीर होगी। अयोध्या की मस्जिद गिराकर उम्मत मुस्लिमा के नफ्स को देख लिया है दुश्मन ने कि जान नहीं है। हमियत नाम था जिसका, गई तैमूर के घर से। ये बहुत दूर की बातें नहीं है, बहुत करीब आने वाले वाकयात हैं।